हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे वीडियो कंप्रेसर के बारे में। ये जैसे 1 GB की फ़ाइल है, उसको कंप्रेस करके 300 MB 200 MB में कैसे कन्वर्ट करें बिना क्वालिटी लूज़ किए हुए। तो चलिए हम सबसे पहले हम प्ले स्टोर में जाके हम सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर में जाके वीडियो कन्वर्टर वीडियोज़ कंप्रेसर टाइप कीजिए। वीडियोज़ कंप्रेसर टाइप करके आपके ये ऊपर ही ऊपर आ जाएगा वीडियोज़ कंप्रेसर। और जैसे कि मैंने इसको पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, तो मेरे यहाँ ओपन आ रहा ऑप्शन, तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए, फिर उसको ओपन करते हैं। अब देखो इसमें काम कैसे करता है, इसको मैं एक वीडियो आपको कंप्रेस करके बता देता हूँ, ठीक है। तो वीडियो कंप्रेसर में जैसे कोई भी वीडियो है, जैसे ये वीडियो है पहले से मैंने सेव है, 57 MB का है, इसको मुझे कंप्रेस करना है, ठीक है। तो इसको मैंने पहले से कंप्रेस किया हुआ है, तो इसमें ये कंप्रेस नहीं मांग रहा है। नया वीडियो देखते हैं मोबाइल फ़ोन के अंदर। इसके अंदर जैसे सपोज एक ये वीडियो है 59 MB का। अब इसको कंप्रेस करना है, आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। आप ऑडियो हटाना चाह रहे हो तो ऑडियो भी हटा सकते हो। बाकी इसको कंप्रेस कम से कम कंप्रेस करें ना, तो भी आपको 1.5 MB का हो जाएगा और बिना क्वालिटी लूज़ किए हुए। तो इसको आप कंप्रेस आसानी से कर सकते हो, जैसा आप सेलेक्ट करना चाहो। जैसे मैं 6.8 का कर देता, तो ये वीडियो कंप्रेस होना स्टार्ट हो चुका है और बहुत ही आसानी से ये वीडियो कंप्रेस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों।